एक दिन की बात है। गांव के किनारे एक छोटा सा घर था जहां दादी रहती थी। सुबह सुबह वो बरामदे में बैठकर चाय पी रही थी और बगल में रखे थे केले के छिलके। उसी वक्त जंगल से एक शरारती बंदर उछलता कूदता आया। उसकी नजर जैसे ही केले पर पड़ी, आंखें चमक उठी। वो धीरे धीरे छत से लटकता हुआ नीचे आया और जैसे ही केला उठाया, अरे ओ शैतान, क्या कर रहा है तू? दादी चिल्लाई। बंदर डर कर पीछे हटा, फिर बोला, दादी बस एक केला ही तो खा रहा हूं। दादी हंस पड़ी, तो खा ले बेटा, लेकिन अगली बार पूछ लेना। बंदर मुस्कुराया, दोनों हाथ जोड़कर बोला, ठीक है दादी, अब से मैं आपका ही बंदर हूं। उस दिन के बाद से वो हर सुबह दादी के घर आता और दोनों साथ बैठकर केले और चाय की जोड़ी एंजॉय करते थे, बनाना और टी।